बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं जो आपके सामने रेसिपी लाई हूँ वो है चिकन कलेजी। अभी मैं आपको शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने एक बड़ा चम्मच घी का डाला है। ये थोड़ा सा गर्म हो जाए। अब जो घी ऑयल गर्म हो गया, मैं इसके अंदर कलेजी डालने लगी। ये थोड़ी सी भी फ्राई हो जाए। इसको इतना फ्राई करना, थोड़ा सा मैंने इसको फ्राई करना है। ये देखें नाज़रीन, अभी हमारी कलेजी अच्छी से फ्राई हो गई है और अभी मैं इसको डिश में निकालने लगी हूँ। अब ये देखें हमारी कलेजी फ्राई हो गई है। अब मैं उसी तेल में ये प्याज डालने, ये 2 मैंने प्याज लिए थे दरमियाने साइज़ के, ये मैं डालने लगी। ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए। ये देखें नाज़रीन, अभी हमारा प्याज हल्का ब्राउन हो गया और अभी मैं इसके अंदर ये लहसुन डालने लगी हूँ। ये 2 मिनट भूनेंगे इसको। अभी ये मैंने 2 बड़े साइज के टमाटर काटे थे बता। और ये आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच सूखा धनिया, 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच काली मिर्च और 1 चम्मच सुरख मिर्च। ये मिला। ये 2-3 मैंने सब्ज़ मिर्चें रखी थी। पानी का डाल के ये भी मैं इसके ऊपर पानी डाल के इसके ऊपर ढकना दे देती हूँ। 4-5 मिनट के लिए इसके गलने के रख दूँगी ताकि ये अच्छी तरह गल जाए। जब ये गल जाएगा तो फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें नाज़रीन, हमारा मसाला अच्छे से तैयार हो गया, इसने ऑयल भी छोड़ दिया। अब मैं इसके अंदर ये जो फ्राई करके कलेजी रखी थी वो डालूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको मैं 5 मिनट भूनूंगी। देखिए नाज़रीन, अब ये हमारी कलेजी तैयार हो गई है और इसने ये देखें घी भी छोड़ दिया है। और अभी मैं इसको डिश में निकालने लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें नाज़रीन, ये हमारी कलेजी तैयार हो गई है। माशाल्लाह देखें कितनी अच्छी तैयार हुई है। और ये देखें है भी नरम, एक तो होती है सूखी, ये देखें बिल्कुल नरम और जूसी सी बन गई है। देखें बहुत मज़े की है और ये बहुत ही आसान है और बहुत मज़े की है। आप भी बनाएं और हमें अपनी दुआओं में याद रखें और हमारे चैनल का सब्सक्राइब का सुर्ख बटन ज़रूर दबाएं।
ताकि हमारी आने वाली रेसिपी सबसे पहले आपको मिले। अल्लाह हाफिज़।